Hello and welcome to our winter vocabulary. आज हम जानेंगे डिफरेंस बिटवीन एवलांच एंड ब्लिज़र्ड। एवलांच मतलब कि बहुत सारा स्नो एक साथ तेजी से माउंटेन से नीचे जा रहा है और रास्ते में जो भी लोग आ रहे हैं उनको बेरी करता हुआ जा रहा है, तो इट इज़ वेरी डेंजरस। यानी कि हम कह सकते हैं एवलांच इज सॉर्ट ऑफ लैंडस्लाइड या भूस्खलन पर स्नो का। ऑन द अदर हैंड ब्लिज़र्ड मतलब कि बहुत तेज से आंधी तूफान आ रही है, पर किसकी? स्नो की। तो स्नो स्टॉर्म को हम ब्लिज़र्ड कह सकते हैं।